ये तो भाई टायर का तो दशा खैर पूरा खराब हो गया है। तो हेलो गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। इट्स मी क्रेजी मोटो ब्लॉगर हियर। एंड अभी भाई अपन हमारा आज से 30 डेज 30 ब्लॉग वाला चैलेंज जो है, जो हम खुद से किए थे, वो आज से स्टार्ट हो जाएगा। और हम पूरा कोशिश करेंगे भाई कि ये पूरा दिसंबर जो है हम 30 दिन में 30 दिन ब्लॉग अपलोड कर पाएँ। तो आज का हमारा सिंपल सा छोटा सा एक टास्क है। हमारा टायर कैसा था ये आप लोग देख चुके हो, पूरा वॉवल करता था, शेक करता था अपना बाइक टायर के कारण ही। तो आज हमारा सिंपल सा काम है ना कि आज हम लोग अपने बाइक का टायर चेंज करवाएंगे। और क्या है कि हम टायर पहले से ख़रीद कर ला चुके हैं, तो बस उसी को लगाना है। और एंड लगाना है तो उससे पहले भाई हम जैसा बोले थे कि अगर हम टायर चेंज करवाएंगे तो बर्नआउट तो ज़रूर मारेंगे, चाहे थोड़ा सा ही क्यों ना हो। हालांकि अपने टायर में तो ज़रा सा भी ग्रिप नहीं है, बट देखते ट्राई करते कितना बर्नआउट वगैरह हमारा आएगा अपने बाइक पे। एंड अभी भाई आप लोग एंजॉय करो हमारा जो बर्नआउट जो हम लोग अभी मारेंगे वो। ये भाई छोटा भाई एक्सपोज। वेल टायर तो बहुत बर्न हो गया। एंड अभी इसको लेके चलते हैं नया टायर। और भाई सर्दी अभी तो ठीक नहीं हुआ है। गेट लगा के आना। भाई अब आ रहा है तो हल्का हल्का। करो ना, अभी और होगा। ये देखो इसका नियत है ठीक नहीं है। सबसे पहले तो खाली जगह पे आए हुए हैं पार्क के पीछे, और जितना भी जगह किया सब खाली जगह ही था। फिर टेढ़ा नहीं करो। अभी इसको सिखा रहे, इसको बाइक चलाने प्रॉपर आता है, और इसको बर्नआउट अभी सिखा रहे हैं। बोले कि ला हम भी करते हैं। और लो भाई सही कर रहा है मतलब, लेकिन थोड़ा सा वही कंफ्यूजन हो जा रहा है इसको। देख सकते हो भाई पूरी बाइक वहाँ को वाइब्रेट करती है। भाई अभी मेरा हाथ चला जाता है। बैठ के नहीं, आगे वही वजन आगे देना है। ठीक। और यहाँ पूरा धूल चिपक जाता है एकदम तुरंत में। नहीं हो रहा है। बहुत बहुत
तो भाई टायर का दूसरा सर पूरा ख़राब हो गया है और अभी हम रील्स वगैरह भी इसी से शूट करवाएंगे, बोलेंगे मेरा भी करो। सो भाई अभी हो चुका है पूरा रात एंड आई डोंट नो दिख भी रहा है कि नहीं दिख रहा है। हालांकि एच जे कैम का तो इतना स्ट्रॉन्ग तो है ही कि दिख जाएगा। एंड अभी अपना टायर भी लग गया है। एक्चुअली सीन क्या था ना कि अपना फ़ोन थोड़ा ख़राब है और कैमरे का बैटरी के बारे में आप लोग जान रहे हो जो पहले से ही सही नहीं है। तो अभी हम सोचे ब्लॉग को एंड करने, जब घर हम जाएंगे तो कर देंगे। एंड अभी हम भाई ब्लॉग एंड करने के लिए इधर थोड़ा सा एक्स्ट्रा आ गए हैं, मतलब यही चीज़ बताना था। अब तो मतलब ये स्टेक वाला प्रॉब्लम है वो नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। एंड स्टिल ये तो पता मेरे को नेक्स्ट टाइम ही चलेगा जब हम यहाँ से निकलेंगे और स्पीड 70-75 पहुँचाते हैं। तो वेल आज के इस ब्लॉग को यहीं तक रखते हैं भाई। आई होप आपको व्हीली बोल रहा हूँ, बर्नआउट मेरा और मेरे भाई का दोनों का आपको पसंद आया होगा। मेरे भाई का बर्नआउट आपको पसंद आया होगा। वो सिर्फ 13 साल का है और उसको भी बर्नआउट आ गया है। तो ये तो खैर अब थोड़ा सा दुख का बात है क्योंकि अब ये टायर भी देखो, अब हम तो कुछ करने नहीं वाले, जो करेगा वही करेगा, मेरे बस में तो अब है नहीं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में भाई, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।